हे एवरीवन, दिस इज़ अभिलाषा एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। लास्ट वीक मैंने वीडियोस नहीं बना पाई क्योंकि मेरा तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, तो इसलिए तो मैं लास्ट वीक सोच ही रहा था कि मैं लीव्स ट्रीटमेंट के बारे में, लाइटनिंग ट्रीटमेंट के बारे में कुछ कर दूँ वीडियो। तो मैं फॉलो तो ज़रूर करती हूँ, तो इसलिए तो आज मैं वही करूँगी। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फॉर दैट यू नीड 1 स्लाइस लेमन, एक लेमन चाहिए, थोड़ा सा चीनी चाहिए। और चीनी के मतलब सब्स्टिट्यूट में आप नमक भी यूज़ कर सकते हो, या फिर चीनी का जो वो शुगर, क्रश शुगर होता है, वो भी यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद आपको चाहिए थोड़ा सा हनी और एक डैम्प क्लॉथ। सो बस यही चाहिए और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। तो पहले क्या करना पड़ता है, जो मैं करती हूँ, बोल में चीनी लेती हूँ, शुगर मतलब पाउडर शुगर भी ले सकते हो आप लोग, या फिर नमक भी ले सकते हो। तो इसमें लेके लिप्स में स्क्रब करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं, सॉफ्टली स्क्रब करना पड़ेगा आपको। तो 5 to 10 minutes, 5 minutes इज़ इनफ टू डू। बहुत अगर आप लोगों का होठ फटा हुआ है या फिर मतलब पिगमेंटेड है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करो, बहुत काम आता है। फाइव टू टेन मिनट्स के करने के बाद आपको क्या करना है, डैम क्लॉथ लेके पोंछ लेना है। आप जब हाथ लगाओगे तो समझ में आएगा, थोड़ा थोड़ा सा वो ड्राई जो स्किन है वो उठ रहा है, तो आपको वही डैम क्लॉथ लेके उसको उतार देना है, उठाना है थोड़ा सा। हो गया। इसके बाद आपको थोड़ा सा हनी लेना है, हनी लेना है और होठों पे लगाना है, अच्छे तरीके से ठीक मोटा करके आपको लगाना है। बस छोड़ देना है यहीं पे ही। जिन लोगों का थोड़ा सा पिगमेंटेड लिप्स है, ब्लैक है, या फिर सिगरेट पीने की वजह से आपका होठ ब्लैक हो गया है, आप 15 डेज ट्राई करो, इट विल वर्क, ट्रस्ट मी, इट विल वर्क। 15 डेज ट्राई करो आप लोग, या मतलब अगर अच्छा ना लगे प्लीज़ डू कमेंट करना, ठीक है। जस्ट ट्राई इट फॉर 15 डेज, इट विल वर्क, इट विल बी अ वंडर। सो या, आज का वीडियो इतना तक ही था। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना।
अच्छा लगा तो लाइक कर देना और कमेंट ज़रूर करना। ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद कमेंट करना प्लीज़, तो फिर मुझे बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों का ऑनेस्ट रिव्यू करके। So please do subscribe, like and do share if you like my videos and keep supporting. Thank you. Bye. Have a good day.